Hello children, we are going to explain the poem Song of the Brook written by Alfred Lord Tennyson. Lesson at glance. The brook originates from a place that is frequented by water birds like coot and heron. In its initial stage, the brook makes sudden sailing and comes down noisily to a valley. During its onward journey, it hurries down 30 hills, 20 villages, and a little town and 50 bridges. It makes different kind of sounds at different places. It keeps flowing forever. There is no end of its flow. Now let's see word meanings of the poem. Let's see the word meaning. Haunts, place visited often. इसका मतलब होता है वो जगह जहाँ अक्सर आया जाता है, ऐसी जगह जहाँ पर अक्सर आया जाता है. Coot, a black bird that lives near water. Coot, टिकरी जिसे कहते हैं, केमा, पानी में रहने वाला पक्षी, पानी का पक्षी. हेरन, हेरन, बगुला या बक भी हम उसे कहते हैं. सैली, जंप और लिप. शैली का मतलब होता है जंप और लिप या इमर्ज सडनली, एकदम फूट के निकलना, एकदम फूट के निकलना. बिकर, बिकर, हियर फ्लो नोइजिली. बिकर का यहाँ पे मतलब होता है आवाज के साथ बहना. थॉप्स, थॉप्स का मतलब होता है विलेजेस. ब्रिमिंग, ऑलमोस्ट ओवरफ्लोइंग, मतलब ऊपरी किनारे तक पानी से भरी हुई, ओवरफ्लोइंग. चैटर, मैक रैपिड साउंड्स. चहकती, चहचहाती. चैटर मतलब मैक रैपिड साउंड. शार्प्स एंड ट्रेबल्स, शार्प्स एंड ट्रेबल्स. हाई पिच नोट्स, उच्च स्वर और तीक्ष्ण, तीक्ष्ण और उच्च स्वर. एडिंग, मूविंग फास्ट इन अ सर्कल, एडिंग, मूविंग फास्ट इन अ सर्कल. पानी का घुमावदार बहाव, पानी का घुमावदार बहाव. babble, flow, continuous sound of water, low continuous sound of water flowing over stones. छोटी सी नदी के मरमराने या सरसराने की खुशी भरी आवाज.
बेबल का मतलब होता है साउंड ऑफ ब्रूक एज इफ टॉकिंग गैली, छोटी सी नदी के मरमराने या सरसराने की खुशी भरी आवाज। फ्रेट, फ्रेट का मतलब होता है वरी। वरी या गुस्सा दिखाना, अपना गुस्सा दिखाना। फैलो, अनकल्टिवेटेड लैंड। फैलो का मतलब होता है प्रतिभूमि जिसका उपजाऊपन बढ़ाने के लिए खाली बिना बोए छोड़ दिया जाता है, इसे कहते हैं फैलो। फॉरलैंड, an area of land bordering on another। फॉरलैंड, जमीन का वह टुकड़ा जो समुद्र तक फैला चला जाता है और ऐसी जगह an area of land bordering on another। विलोविड, विलोविड का मतलब होता है प्लांट दैट लुक्स लाइक विलो विथ पर्पल फ्लावर्स। उसका मतलब होता है बीसे की झाड़ियों जो पानी के साथ उगी हुई है। विलो की झाड़ियों जो पानी के साथ उगी हुई है। मेलो, मेलो का मतलब होता है प्लांट विथ हेयरी स्टेम्स एंड लीव्स। रोएदार और तने पत्तों वाले पौधे, रोएदार और तने पत्ते वाले पौधे। लस्टी, लस्टी का मतलब होता है लाइवली या बिग एंड फैट, बड़ी और मोटी, लस्टी। ट्रोट, सिल्वरली, फ्रेश वाटर फिश। ग्रेलिंग, अ सिल्वरली ग्रे फिश। ये दोनों फिश है। तो ये हमने नए वर्ड समझे। अब हम काव्य को एक्सप्लेन करेंगे। नाउ लेट्स सी द पोम। आई कम फ्रॉम हाउंड्स ऑफ कूट एंड हेरन। I make a sudden sally and sparkle out among the fun to bicker down a valley। मैं उस स्थान से पैदा होती हूँ जहाँ कुट और बगुले जैसे पक्षी बार बार आते जाते रहते हैं। मैं अचानक ही एकदम फट से निकलती हूँ, फिर वहाँ उगे फर में से चमचमाती हुई खूब शोर मचाती एक घाटी में नीचे बह जाती हूँ। The brook takes its birth from a place which is regularly visited by the birds, and the small river bursts out all of a sudden, and it starts its journey from that. By 30 hills I hurry down, all leaps between the ridges. By 20 thorps, a little town and 100 bridges. मैं तेजी से 30 पहाड़ियों में से बहती हुई या पर्वत श्रेणियों में से
तेजी से निकलती हूँ। 20 गांव एक छोटे से कस्बे के पास से गुजरती और 50 पुलों के नीचे बहती चली जाती हूँ। The river hurries down through 30 hills, ranges, 20 small villages, and flows down under the bridges. मैं इतना सफ़र करती हूँ। I pass through the village, the ridges, and I keep continue. I never stop. I flow. I continue to flow. Till the last by Philip's farm, I flow to join the brimming river. For men may come and men may go, but I go forever. ब्रिमिंग रिवर का मतलब होता है ऊपरी किनारे तक पानी से भरी हुई। मैं अंत में फिलिप के फार्म के बराबर से बहती हूँ। किनारों तक लबलबाती हुई मैं बहती हूँ। मनुष्य आते जाते रहेंगे, मैं हमेशा बहती रहूँगी। Till the last by Philip's farm, I flow to join the brimming river. For men may come and men may go, but I go on forever. मनुष्य आते जाते रहेंगे, लेकिन मैं हमेशा के लिए बहती रहूँगी। I will never stop. I am permanent, and the people are not permanent, they are temporary. I will flow forever. I chatter over stony ways, a little sharp and trebles. I bubble into adding bass. I babble on the pebbles. चैटर का मतलब होता है चहचहाती जाना। साफ एंड ट्रेबल्स, साफ एंड ट्रेबल्स का मतलब होता है, साफ का मतलब होता है तीखी और ऊंची आवाज़ें, और ट्रेबल्स का मतलब होता है तीक्ष्ण उच्च स्वर आवाज़। मैं ऐसे आवाज़ करती हुई बहती हूँ। मैं बबल्स बुलबुले पैदा करती हूँ, और मैं पानी का घुमावदार बहाव पैदा करती हूँ और मैं बहती जाती हूँ। आई बेबल ऑन द पेबल्स, मैं छोटी सी नदी के मरमराने या सरसराने की खुशी भरी आवाज़ करती हूँ। जब कंकर आते हैं तब उसके ऊपर से जाती हूँ, तब जब वहाँ से मैं पसार होती हूँ तब। आई चैटर ओवर स्टोनी वेज, I, in little shafts and trebles, bubble into adding bass. I babble on the pebbles. On my way, I make different kinds of sounds. In the beginning, I am in hurry, and in hurry, I am making many kind of sounds, noise, as my journey is going on. And it will never be stopped. With many cows, many banks I fret, by many a field and fallow, and many a fairy foreland set, with sallow, wheat and mallow. फ्रेट का मतलब होता है एंगर, गुस्सा। कव का मतलब होता है मोड़। मैं जब मोड़ आता है तब मैं गुस्सा करती हूँ, उससे टकराती हूँ। मैं प्रतिभूमि जिसका
उपजाऊपन बढ़ाने के लिए खाली पड़ी जमीन के पास से बहती हूँ, ऐसे खेत में से मैं बहती हूँ, उसके नज़दीक से बहती हूँ. And many of fairy foreland sat with willow with mallow. So मैं मेरी जर्नी में हर एक जगह से बहती हूँ, जैसे रोएदार तने और पत्तों वाले पौधे मेलो उसके पास से बहती हूँ, मेरे किनारे पे उगे हुए हैं. और मैं ऐसे ऑब्स्टिकल्स, हर्डल्स या खुशियाँ बांटती हुई, फेस करती हुई बहती जा रही हूँ. विथ मैनी काउस एंड बैंक्स, विथ मैनी काउस एंड बैंक्स बाय माई फील्ड एंड फैलो, एंड मैनी अ फेरी फॉरलाइन सेट with willow weed and mallow. I keep flowing, facing problems and enjoying my flow, enjoying my journey. I keep flowing. I chatter as I flow to join the brimming river. For men may come and men may go, but I go on forever. I keep continue flowing, making different kind of sound, and I joined the brimming river, flowing both the sides, full of water. For men may come and men may go, but I go on forever. इंसान आते जाते रहेंगे, उसका अस्तित्व रहे या न रहे, मैं हमेशा बहती रहूँगी. क्यों? कि मेरा अस्तित्व सदैव है, हमेशा के लिए है. I chatter as I flow to join the brimming river, for men may come and men may go, but I go on forever. The wind about and in and out, with here a blossom sailing, and here and there a lusty trout, and here and there grayling. Trout and grayling are the fish. मैं बहती जाऊंगी. The brook goes on flowing in a zigzag way, sometimes shrinking and sometimes expanding. कभी मैं सिकुड़ती जाती हूँ, कभी मैं फैलती जाती हूँ. मेरे अंदर, मेरे पानी के बहाव के अंदर मछलियाँ तैरती रहती हैं और मैं आगे बहती जाती हूँ. We can find a blossom sailing over its surface. Here and there we can find a big and fat trout and grayling. We can find here and there trout and grayling. They are floating over my water. मेरे पानी के ऊपर ऐसी मछलियाँ तैरती रहती हैं, मैं बहती जाती हूँ. ये मेरी जर्नी हमेशा के लिए रहती है, मैं आगे बढ़ती जाती हूँ. And here and there a foamy fleck upon me as I travel, with many a silvery water brick above the golden gravel. मैं जब बहती हूँ तो जाग होती हैं, उसकी चमक बढ़ती हैं और चमक सूर्य के प्रकाश से और भी सुंदर लगती हैं. मैं जैसे जैसे बहती जाती हूँ, यहाँ वहाँ मेरी धरातल के ऊपर जाग बन जाता है. और जब मैं सुनहरी कंकड़ के ऊपर से बहती हूँ, तब मेरा दृश्य ही सुंदर बन जाता है, रमणीय बन जाता है. It says, as the brook flows on, foamy flecks, foam, jag, as formed over its surface, उसके surface पे जब बनती हैं, when it passes over golden shingles, pebbles, कंकड़ के ऊपर से, many silverly waves are formed over them.
सिल्वर से वेव्स वहाँ पर पैदा होते हैं। वैसे मैं आगे बढ़ती जाती हूँ। And draw them all along and flow to join the brimming river. And draw them all along and flow to join the brimming river. For men may come and men may go, but I go on forever. मैं बहती जाती हूँ, मेरे रास्ते में जो आता है उसको साथ में लेके चली जाती हूँ, और मैं नदी से मिलने जाती हूँ। एक लबलबा मतलब पानी, प्लेंटी ऑफ वाटर, फुल ऑफ वाटर जो नदी है उसे मैं मिलने चली जाती हूँ, उससे मिलने जाती हूँ। मैं हमेशा बहती रहती हूँ। मैन में कम एंड मैन में गो, बट आई गो ऑन फॉरएवर। लोग आते जाते रहेंगे, जन्म लेके मरण होगा। जो नाम है उसका नाश है, वो जन्म लेगा, उसका मरण होगा, लेकिन मैं तो हमेशा के लिए बहती जाऊंगी। सो दिस इज द जर्नी ऑफ the brook, which originates from the haunted place and it continues to flow. It faces many problems. It enjoys lots of beautiful scenes, but it never stops. It continues flowing, and it will flow forever. Men may come and men may go, but I will. It says I will go forever. So I hope and trust आपको ये पोम समझ में आ गया होगा, and you will try to read yourself and try to understand the new words, and try yourselves to recite if it is possible, and try to answer the question that you can make from this poem. Try to yourselves form 5 questions and answer of the questions. Wish you all the best and try your level best to do the best. Thank you very much.